दोस्तों, आप ये जो मेडिसिन देख रहे हैं यह ड्राई कफ के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसके अंदर डेक्सोमेथार्पेन है जो एंटी टर्सिव प्रॉपर्टी रखता है। एंटी टर्सिव वो ड्रग होती हैं जो कफ सेंटर के थ्रेशोल्ड को बढ़ा देती हैं। इसका मतलब यह है कि अगर कफ सेंटर जिसकी वजह से हमें खांसी आती है एक्स वैल्यू पर एक्टिवेट होता है तो इस मेडिसिन की वजह से ये x+n पर एक्टिवेट होगा, मतलब थोड़ा बढ़ जाएगा। इसमें दूसरी मेडिसिन जो है वो क्लोरोफेनारामीन है। यह एंटी हिस्टामिनिक होती है जो कि एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी रखती है, जो एक सेडेटिव प्रॉपर्टी के कारण कफ को रिड्यूस करती है। धन्यवाद।